हमारे जाने के बाद, मेरे सभा के बाद अक्सर क्या होता है कि 2-3 दिन तक शैतान मसरूफ रहता। कमेंट कीजिए। मेरे जाने के बाद 1-2-3 दिन शैतान तो ईमान वाले का रोज ही मसरूफ रहता, मगर ज्यादा मसरूफ हो जाता है शैतान। वीडियो को शेयर कीजिए। क्योंकि बड़ा शैतान जो पटना में बैठा है वो है जा यहाँ पर जा, ये आया था एक दाढ़ी टोपी पहनकर भड़का हुआ शैतान, जा जाकर बात कर, फैला झूठ फैला। तो जब शैतान आएगा तो उसको बिठाकर चाय पिलाकर उसको बोलना, देख गद्दारों का साथ तो यहाँ की जनता देने वाली नहीं, गद्दारों का साथ तो जनता देने वाली नहीं है। जिसने आपके जज्बात को, आपकी कुर्बानियों को ले जाकर किसी के पास बेच दिया, आप उससे कहिए कि अब खुश नहीं होने वाला। मैं जो